बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज बनाई है जिंजर कैंडी। मौसम बदल रहा है, नज़ला ज़ुकाम खांसी गला ख़राब जो है ये चल रहा है, तकरीबन हर घर में ये है। तो इसके लिए जिंजर कैंडी बनाई है। इसके लिए आपको चाहिए 1 टेबल स्पून ब्लैक पेपर, 14 ग्राम मुलट्ठी, गले के लिए बहुत अच्छी होती है। इसको आप खूंटी में कूटने के बाद ग्राइंडर में डालेंगे। अदरक 100 ग्राम लिया है, इसको आप पेस्ट बनाएंगे और इसका जूस निकाल लेंगे। 2 अदद लौंगे चाहिए, 2 टेबल स्पून सौंफ, 3 सब्ज़ इलायची, 1.5 इंच का टुकड़ा दालचीनी का, 1 अदद लेमन, उसका जूस निकाल लेंगे। 340 ग्राम गुड़ लिया है, 14 ग्राम मुलट्ठी है, जिंजर पाउडर है 2 टेबल स्पून और 1 टेबल स्पून सॉल्ट है, 1.5 इंच का टुकड़ा दालचीनी का, 3 सब्ज़ इलायची। इन सब को हम पाउडर बना लेंगे और उसमें जिंजर पाउडर और ब्लैक सॉल्ट 1 टेबल स्पून ऐड कर लेंगे। 100 ग्राम जो हमने अदरक ली है, इसको पीस के इसका जो रस है, जो जूस है, वो आप अच्छे तरीके से निकाल के इसको पेस्ट बना लीजिए। यहीं पर इसमें आप चाहें तो बेशक लेमन ऐड कर लीजिए, नहीं तो आखिर में चल के जब आपका जो बिल्कुल जब आपकी कैंडी तैयार होने पे हो तो आप उस वक्त भी इसमें डाल सकते हैं लेमन। तो मैंने यहाँ पर जिंजर जो जूस है जिंजर का, वो मैंने इसमें डाल के इसको अच्छे तरीके से मैंने इसका पेस्ट बना लिया है। अच्छा, अगर आप इसमें जिंजर डालना चाहें तो डाल सकते हैं, लेकिन जिंजर पाउडर ऐड नहीं करेंगे फिर आप। मैं नहीं डाल रही क्योंकि ये फिर ज़्यादा थोड़ी मिर्च लगती है गले में। जिंजर पेस्ट अगर मैं ऐड करूँगी तो मैंने जिंजर पाउडर लिया है। तो इसका जूस ले लिया है। तो आपने मीडियम से लो फ्लेम पे गुड़ को मेल्ट करना है और गुड़ मेल्ट जब आप देखें ना कि मेल्ट होना शुरू हो गया तो आप ये पेस्ट इसमें ऐड कर दें। पेस्ट ऐड करके इसमें ताज़ा हल्दी मैंने ली है 1 टेबल स्पून, वो मैंने इसमें ऐड की है और 1 लेमन का मैंने जूस निकाल के इसमें वो ऐड किया है। 1 चम्मच देसी घी इसमें जाएगा। यहाँ पे आपने बहुत सब्र से काम लेना है, जल्दी नहीं करनी, तेज़ आंच नहीं करनी वरना जल जाएगा, कड़वा हो जाएगा। इसको हल्की आंच पे 10 मिनट आपने इसको पकाना है। तकरीबन 10 मिनट में ये मेल्ट हो जाता है गुड़, लेकिन बिल्कुल मीडियम आंच पे। यहाँ मैंने इसमें जो हमारा मसाले थे और जो हमारा अदरक का जो रस था वो हमने मिक्स करके जो पेस्ट बनाया था, मैंने वो पेस्ट इसमें ऐड किया है। इसको मुसलसल चलाते रहना है आपने और इसको छोड़ना नहीं है, आपने इसको मुसलसल चलाते रहना है। उसके बाद हम जो है इस जब ये कैंडी तैयार हो जाती है तो इस कैंडी को, अगर गले में बहुत शदीद दर्द है बच्चों के या बड़ों के, खांसी बहुत ज़्यादा आ रही है, तो इसको आप गर्म पानी में 3-4 जो हैं ये जो कैंडी हैं ये आप उसमें गर्म पानी में, उबलते हुए पानी में डाल के इसका बहुत ज़बरदस्त जो है वो बन जाता है जो शानदार, वो आप पिलाएं तो उससे बहुत जल्दी रिलीफ़ मिलता है खांसी को, गले को। बहुत अच्छी, ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, आजमाई हुई है, मैं काफ़ी सालों से बना रही हूँ। तो मैंने कहा क्यों ना आप लोगों के साथ शेयर की जाए। तो गुड़ आपने लेना है, देसी गुड़ लेना है जो केमिकल से पाक होता है। लाइट गोल्डन, वाइट, ऑफ वाइट ये गुड़ नहीं लेने, ये केमिकल होता है, रंग काट डाला हुआ होता है जिससे कि वो उसकी अफादियत जो है वो कम हो जाती है। तो जो तेज़ रंग का जो गुड़ है, जो थोड़ा सा ब्राउनिश होगा, वो गुड़ आपने लेना है। हाथ से ही टूट जाएगा, जितना केमिकल वाला होगा वो इजीली जो है वो सख्त हो जाता है। ये मैंने लेमन जूस इसमें डाला और यहीं मैं इसमें डालूँगी देसी घी और यहीं मैं इसमें डाल दूँगी हल्दी। हल्दी डालने के बाद थोड़ी देर पकाऊंगी। गुड़ तकरीबन मेरा मेल्ट हो चुका है और मैं जो है चूल्हा जो है बंद कर दूँगी और इसको अच्छे तरीके से पकाने के बाद इसको ठंडा करूँगी। अगर आप चाहें तो इसको आप जो है इसको एक पूरी ट्रे में लगा सकते हैं। इसको फैला के आप बाद में तोड़ सकते हैं। देसी घी इसलिए ऐड कर रही हूँ कि फ्राइंग पैन में चिपके ना। हल्दी मैंने बाद में डाली, आप पहले डालें, मैंने बाद में डाली, या पहले डालें तो भी बेहतर है। चूल्हा बंद कर देंगे, इसको ट्रे में निकालेंगे। मैंने बटर पेपर पे निकाला है, लेकिन आप बटर पेपर पे ना निकालिएगा क्योंकि बटर पेपर से उतारना जो है इजी नहीं होता। तो जो जब एक्सपीरियंस हो जाता है तो फिर आप बटर पेपर लगाएं। आप एलुमिनियम फॉइल पे लगा सकते हैं या सिंपल ट्रे पे लगा के घी आप उस पर जो है इसकी कैंडीज़ बना के रख लीजिए और उस ठंडी होने के बाद ये उतार लीजिए। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। और दुआ रमज़ान है, दुआओं में याद रखें। कैंडी तैयार हो गई है। अल्लाह।